वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं AKZ वाइन्स। कोई कैसे एक ही ऐप से वॉलपेपर, रिंगटोन्स, वीडियो वॉलपेपर्स और SMS साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। एक ये बहुत ही खूबसूरत ऐप्स आपको मैं बताने जा रहा हूँ, वो है ज़ेज। शायद आपको पहले पता हो, जिन भाई को नहीं पता ये उनके लिए वीडियो बनाई है। तो इसमें आप लोगों को वॉलपेपर, वीडियो वॉलपेपर, रिंगटोन्स, नोटिफिकेशन साउंड वगैरह मिल सकते हैं। जैसे कि बहुत ही खूबसूरत वॉलपेपर्स वगैरह इसमें हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।